अब लास्ट ऑप्शन है, हेड को खोलना ही पड़ेगा। मेरे पीछे खड़ी है रेनॉल्ट की लोगन 1.6 लीटर पेट्रोल इंजन है और इसमें प्रॉब्लम है इंजन मिस फायरिंग का। देखो, एक इंजन में मिस फायरिंग एक या फिर एक से ज्यादा सिलेंडर में हो सकते हैं। तो आज की वीडियो में समझेंगे कि इंजन में मिस फायरिंग के क्या लक्षण होते हैं और कैसे पता करें कि मिस फायरिंग किस कारण से हो रहा है। एक एक चीज डिटेल समझेंगे, स्टेप बाय स्टेप समझेंगे। तो मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर नवाब और आप देख रहे हो कंप्लीट इंजीनियरिंग। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। देखो, एक इंजन में इंजन मिस फायरिंग के 3 बड़े लक्षण होते हैं। सबसे पहला लक्षण ये कि आपके इंजन का जो साउंड है वो चेंज हो जाएगा कुछ इस तरह से। और दूसरा लक्षण ये है कि आपका जो इंजन है वो जरूरत से ज्यादा वाइब्रेट करने लगेगा कुछ इस तरह से। और तीसरा लक्षण ये होता है कि इंजन में पावर और इंजन में माइलेज का इश्यू आ जाता है। तो आपको इन 3 लक्षण से समझ जाना चाहिए कि आपके इंजन में मिस फायरिंग हो रहा है। तो अब सवाल यह आता है कि इंजन में मिस फायरिंग किन कारण से होते हैं। देखो, इंजन में मिस फायरिंग के 5 बड़े कारण है। सबसे पहला कारण है इग्निशन सिस्टम में फॉल्ट हो जाना। दूसरा कारण है फ्यूल से रिलेटेड, या फिर इंजेक्टर हो या फिर पंप या फिर कोई और भी प्रॉब्लम हो, इनकी वजह से भी इंजन मिस फायरिंग करती है। और तीसरा कारण है रॉन्ग इंजन टाइमिंग या फिर टाइमिंग बेल्ट का स्लिप हो जाना। और चौथा कारण है सेंसर या फिर हवा से रिलेटेड जो प्रॉब्लम आते हैं, इसकी वजह से भी इंजन मिस फायरिंग करती है। और पांचवा और सबसे इंपॉर्टेंट, इंजन में कंप्रेशन का कमी हो जाना। तो चलो एक एक करके इस इंजन में टेस्ट करते हैं कि प्रॉब्लम कहां पे है। तो सबसे पहले चेक करेंगे इग्निशन सिस्टम सही से काम कर रहा है नहीं। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, जितने भी स्पार्क प्लग है उसके केबल को एक एक करके आपको निकालना है और देखना है कि इंजन में जो साउंड है वो चेंज हो रहा है नहीं। अगर इस तरह का है तो आपको सिर्फ केबल निकालने से काम चल जाएगा। अगर इस तरह का है तो इग्निशन कॉइल आपको साथ में निकालना पड़ेगा। तो सबसे पहले शुरू करेंगे पहले वाले से। ध्यान रखना, ये बहुत ही हाई टेंशन वोल्टेज होता है, ये बहुत जोर का झटका मारता है। तो आप ध्यान रखना भाई, झटका न लगे। तो आपको यहाँ से केबल को पुल करना है। तो आप देख पा रहे हो ये कितना जोर से ये वाइब्रेट करना शुरू हो गया और ये इंजन लगभग बंद होने ही वाला था। तो इससे ये पता चला कि जो पहले वाले सिलेंडर का है स्पार्क प्लग में अच्छे से स्पार्क हो रहा है और आपको दूसरे वाले को निकालना है। और आप देख पा रहे हो इसमें भी इंजन निकालने से बहुत ही जोर से वाइब्रेट करना शुरू कर दिया। इसका मतलब यह हुआ कि दूसरे वाले सिलेंडर में भी अच्छे से स्पार्क हो रहा है। अब तीसरे वाले को निकालेंगे। आप देख पा रहे हो इसमें कुछ भी चेंज नहीं हुआ। इसका मतलब तीसरे वाले सिलेंडर में कुछ ना कुछ फॉल्ट है। चौथे वाले को निकालेंगे और आप देख पा रहे हो इसमें भी कुछ भी चेंज नहीं हुआ। तो इससे ये पता चला कि तीसरा और जो चौथा सिलेंडर है इसके अंदर में या तो स्पार्क सही से नहीं हो रहा है, या फिर फ्यूल का इंजेक्शन सही से नहीं हो रहा है, या फिर कोई और भी प्रॉब्लम हो सकते हैं। तो अभी मैं क्या करूंगा, इस दोनों के स्पार्क प्लग एक एक करके निकाल कर चेक करूंगा कि स्पार्क हो रहा है या फिर नहीं। तो मैंने चौथे वाले का स्पार्क प्लग निकाला है और आप देख पा रहे हो ये अच्छे से काम कर रहा है। मैंने चौथे वाले सिलेंडर में एक डमी स्पार्क प्लग लगा दिया है जिससे ये ज्यादा आवाज नहीं कर सके। आप तीसरे नंबर का स्पार्क प्लग देख रहे हो, ये भी अच्छे से काम कर रहा है, यानी कि दोनों स्पार्क प्लग मेरा सही है। तो ये दोनों स्पार्क प्लग अच्छे से काम कर रहे हैं, 3 के भी और 4 के भी। अगर आपको फिर भी डाउट लगे कि स्पार्क प्लग उतना तगड़ा स्पार्क नहीं बना रहा है, तो आपको क्या करना है, 3 और 4 के स्पार्क प्लग को निकाल करके 1 और 2 में लगा देना है और 1 और 2 के स्पार्क प्लग को निकाल के 3 और 4 में लगा देना है। लगाने के बाद आपको क्या करना है, फिर से केबल लगाना है, फिर से केबल को एक एक करके निकालना है और देखना है कि प्रॉब्लम सेम है या फिर प्रॉब्लम बदल गया। तो चलो एक दफा इसको भी ट्राई कर लेते हैं। तो मैंने स्पार्क प्लग को चेंज कर दिया है। उसके बाद मैं क्या करूंगा, पहले वाले का केबल निकालूंगा। तो आप देख पा रहे हो निकालने के बाद फिर से इंजन वाइब्रेट करना शुरू कर दे रहा है। तो इसका मतलब यह हुआ कि इग्निशन सिस्टम में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। नहीं स्पार्क प्लग का प्रॉब्लम है, ना ही ये केबल का प्रॉब्लम है और ना ही इग्निशन कॉइल का प्रॉब्लम है। और जिन लोगों को ये नहीं पता कि इग्निशन कॉइल कैसे काम करता है और कैसे टेस्ट करते हैं, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दूसरे नंबर पे आपको क्या करना है, इंजेक्टर्स को चेक करना है कि इंजेक्टर फ्यूल को स्प्रे कर रहा है या फिर नहीं। देखो, मैं आपको अभी बेसिक तरीका बता रहा हूं इंजेक्टर्स को चेक करने का। मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा कि इंजेक्टर को टूल्स की मदद से कैसे चेक करते हैं। मेरे पास 2-3 तरह के टूल्स है, इसकी मदद से मैं इंजेक्टर को चेक करके बताऊंगा। तो अभी मुझे क्या करना पड़ेगा, गाड़ी को स्टार्ट करना पड़ेगा। स्टार्ट करने के बाद इंजेक्टर्स के जो कनेक्टर है उसको एक एक करके निकालेंगे। निकालने के बाद देखेंगे कि इंजन का साउंड चेंज हो रहा है या फिर नहीं। तो अब मैं एक एक करके इंजेक्टर से कनेक्टर को निकालता हूं। तो मैंने ये कनेक्टर निकाला, देख पा रहे हो ये इंजेक्टर सही से काम कर रहा है। फिर दूसरे वाले को निकाला, ये भी इंजेक्टर सही से काम कर रहा है। अब आप तीसरे वाले को निकालेंगे, आप देख पा रहे हो कि कुछ भी साउंड चेंज नहीं हुआ। इसका मतलब हो सकता है कि इंजेक्टर में कुछ इश्यू होंगे।
अब देख पा रहे हैं चौथे नंबर में भी कुछ भी नहीं बदला। इसका मतलब 3 और 4 के इंजेक्टर है, इसमें शायद फॉल्ट हो सकते हैं। तो अब दूसरा स्टेप क्या करूंगा, मैं सारे इंजेक्टर को बाहर निकालूंगा। बाहर निकालने के बाद इंजन स्टार्ट करके टेस्ट करेंगे कि इसमें इंजेक्टर में फ्यूल आ रहा है या फिर नहीं। तो मैंने सारे इंजेक्टर्स को बाहर निकाल लिया है। देखो, जब इंजेक्टर बाहर निकाल के टेस्ट करते हो तो 3 बात का आपको बिल्कुल ध्यान रखना है। सबसे पहला बात तो ये कि जो इंजन है वो गर्म नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर इस पे पेट्रोल स्प्रे होगा और इंजन गर्म होगा, ये तुरंत आग पकड़ लेगा। भाई मैं अपने एक्सपीरियंस से आपको बता रहा हूं, ऐसा बहुत दफा लोगों के साथ हो जाता है। और दूसरा चीज, जो इग्निशन कॉइल के कनेक्टर्स हैं, उन सारे कनेक्टर को आपको निकाल देना ताकि स्पार्क प्लग में स्पार्क ना हो और आग लगने का खतरा बिल्कुल कम हो जाए। और तीसरा चीज, अगर आपके वर्कशॉप में फायर एक्सटिंग्विशर हो तो भाई इसको पास में रख लेना, इन केस अगर आग लग जाए तो भाई तुरंत उसको बुझा सको आप। तो चलो स्टार्ट करके देखते हैं कि फ्यूल आता है या फिर नहीं। तो आप ध्यान से देखना, तो आप देख पा रहे हो कि जितने भी इंजेक्टर है 3 और 4 में भी अच्छे से फ्यूल आ रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि इंजेक्टर्स का प्रॉब्लम नहीं है और फ्यूल का प्रॉब्लम भी नहीं है। अगर इंजेक्टर से पेट्रोल स्प्रे नहीं होता तो इंजेक्टर खराब हो सकते थे या फिर इसमें वोल्टेज का इशू हो सकता था। इसके बाद आपको क्या करना है, इंजन के टाइमिंग को चेक करना है कि इंजन का जो टाइमिंग है वो आउट तो नहीं है। अगर इंजन का टाइमिंग आउट होगा तो भी आपका इंजन मिस फायर करेगा। लेकिन एक चीज का हमेशा ध्यान रखना, जब इंजन टाइमिंग आउट होगा तो सारे सिलेंडर में मिस फायर होगा, ना कि एक या फिर 2 सिलेंडर में। तो इस इंजन का जो टाइमिंग है वो सही है, तो इसमें टाइमिंग का इशू नहीं है। इसके बाद आपको सारे सिलेंडर का कंप्रेशन टेस्ट करना है। जब मैंने कंप्रेशन टेस्ट किया तो पहले और दूसरे वाले सिलेंडर में जो प्रेशर था 140 से लेकर के 150 पीएसआई के बीच में था, लेकिन तीसरे और चौथे में प्रेशर बहुत ही कम था। तीसरे में लगभग 60 पीएसआई और चौथे नंबर में 50 पीएसआई था, जिसकी वजह से इंजन मिस फायर कर रही थी। जिनको नहीं पता कंप्रेशन टेस्ट कैसे करते हैं, वीडियो का लिंक आपको मिल जाएगा, इसको आप जा करके देख लेना। तो देखो, कंप्रेशन टेस्ट से तो ये पता चल गया कि 3 नंबर और 4 नंबर के सिलेंडर में ही प्रॉब्लम है, या फिर इसके वाल्व खराब हो सकते हैं, या फिर हेड गैस्केट खराब हो सकते हैं, या फिर पिस्टन रिंग में प्रॉब्लम है, या फिर सिलेंडर डैमेज है। देखो, एक चीज से तो मैं श्योर हूं कि इसका सिलेंडर और इसका पिस्टन का रिंग वो खराब नहीं है। अगर पिस्टन रिंग खराब होते और प्रेशर इतना कम होता, इंजन में ब्लो बाई होता, जिसको हम लोग आप बैक कंप्रेशन बोलते हो, और उस कंडीशन में क्या होता है, इंजन का ऑयल का लेवल कम होने लगता है। लेकिन इस इंजन में ऐसा इश्यू नहीं है, ऑयल का लेवल कम नहीं होता है। तो ज्यादा चांस ये है कि इसके वाल्व में या फिर सिलेंडर हेड गैस्केट में प्रॉब्लम है। तो मैंने वाल्व कवर को खोल दिया और चौथे वाले सिलेंडर का जो पिस्टन है वो टॉप पे है और कंप्रेशन स्ट्रोक पे। ऐसे कंडीशन में अगर आपका जो वाल्व अच्छा होगा तो वाल्व और रॉकर आर्म के बीच में प्ले होगा। आप देख पा रहे हो, इसके बीच में प्ले है और इस वाले में भी बिल्कुल प्ले है। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो वाल्व है इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो अब ये पता चला कि अब 99% चांस है जो इसका हेड गैस्केट है दोनों सिलेंडर के बीच में वहां से डैमेज हो गया हुआ है। तो मैंने हेड के सारे बोल्ट को खोल लिया है। अब मैं हेड को निकालूंगा। निकालने के बाद मैं आपको दिखाता हूं कि हेड गैस्केट में प्रॉब्लम है या फिर नहीं। तो आप देख पा रहे हो, ये 3 और 4 के सिलेंडर के बीच का जो हेड गैस्केट है, जो मैंने आपको शुरू में बताया था, वो यहां से डैमेज हो चुका हुआ है। और यही रीजन था कि कंप्रेशन के टाइम पे चौथे वाले सिलेंडर का गैस तीसरे में, तीसरे वाले सिलेंडर का गैस चौथे में जा रहा था, जिसकी वजह से जो प्रेशर है वो ड्रॉप हो जा रहा था। तो अभी आप मान लो कि अगर कंप्रेशन का भी प्रॉब्लम नहीं होता तो आपको सेंसर चेक करने पड़ते। कौन कौन से सेंसर? सबसे पहले आपको चेक करना पड़ता मास सेंसर, दूसरे में आपको चेक करना पड़ता थ्रॉटल पोजीशन सेंसर, तीसरे में ऑक्सीजन सेंसर, और सबसे आखिरी में आपको पर्ज वाल्व चेक करने की जरूरत पड़ती। ये 4 सेंसर इंपॉर्टेंट होते हैं इंजन मिसिंग के टाइम पे। तो ये था डिटेल वीडियो इंजन मिस फायरिंग के बारे में। उम्मीद करता हूं कि वीडियो अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी हो प्लीज चैनल सब्सक्राइब करो, मुझे भी सपोर्ट करो, और रेडी है ना नेक्स्ट वीडियो के लिए नए टॉपिक के साथ में। जब तक के लिए आप चैनल पेज पे जाकर के ढेरों सारे वीडियो है उन्हें आप देख सकते हो।